अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड्स। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मोटरसाइकिल एंड रिक्शा ओनर्स टू गेट सब्सिडाइज्ड पेट्रोल अंडर न्यू स्कीम। तो फ्रेंड, ये न्यू स्कीम गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च हुई है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ऑन मंडे टू का सिग्निफिकेंट स्टेप टुवर्ड alleviating the burden on the lower and middle income group by announcing that the federal government will offer subsidized petrol to motorcyclists and rickshaw drivers. In a high-level meeting focused on measures to mitigate the impact of inflation on these income classes, PM Shehbaz emphasized the government committee to easing the difficulties facing by these groups. तो फ्रेंड्स, उन्होंने मोटरसाइकिलों वालों के लिए और रिक्शा वालों के लिए पेट्रोल सस्ता करने का ऐलान। तो फ्रेंड्स, बिसाइड्स पीएम शहबाज आल्सो अप्रूव्ड अ पैकेज फॉर द सप्लाई ऑफ फ्री फ्लोर फॉर द पुअर ड्यूरिंग रमदान। द प्रीमियर stated that free floor will be distributed 10.58 million households across Punjab from 25 Sha'ban to 25 Ramadan। 25 शबान से 25 रमदान तक आटा ये मिलेगा द 1,58,00,000 घरानों को। द इंश्योर द इफेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फ्लोर, द प्राइम मिनिस्टर डायरेक्ट दैट 80,500 utility stores should be utilized and an additional 20,000 distribution points should be established for public convenience। तो फ्रेंड, ये शहबाज शरीफ ने बहुत अच्छा ऐलान किया। द PM decided to implement the program and direct relevant officer to finalize and submit it as the government is determined to protect low and middle income groups against inflation by taking all possible steps। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंतहाई अहम होगी। इस तरह की मज़ीद मालूमाती और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली तमाम तर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी और टाइम पर पहुंच सकें। थैंक्स एंड अल्लाह हाफिज़।